الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتق المحارم تكن أعبد الناس وارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس وأحسن إلى جارك تكن مسلما وأحب للناس ما تحب لنفسك ولا تكسر الضحك فإن كسرة الضحك تميت القلب صدق الله العظيم تمام حضرات ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیجئے اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد یہ حدیث مبارکہ جو خطبے میں آپ حضرات کے سامنے پڑھی گئی اس میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے پانچ انتہائی قیمتی نصیحتیں ارشاد فرمائی ہیں اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں پانچ باتیں بتاتا ہوں رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں ان باتوں کو یاد رکھوں گا اور ان پر عمل کی کوشش بھی کروں گا اور یہ جوامع الکلم میں سے ہے مختصر نصائح ہے لیکن انتہائی جامع ہے پانچ باتیں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی پہلی نصیحت حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمائی اتق المحارم تکن اعبد الناس محرمات سے بچنے والے بن جاؤ یعنی وہ چیزیں جن کو اللہ پاک نے حرام کیا ہے حرام چیزوں سے اجتناب کرنے والے بن جاؤ لوگوں میں سے سب سے بڑے عبادت گزار بن جاؤ گے اسی طریقے سے دوسری نصیحت جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی وَرْضَ بِمَا قَسَمَ اللَّهُ لَكَ تَكُنْ أَغْنَى النَّاسِ اللہ پاک کی تقسیم پر راضی رہنے والے ہو جاؤ سب سے زیادہ غنی یعنی مالدار بن جاؤ گے اللہ پاک کی تقسیم پر راضی رہو سب سے لوگوں میں سب سے زیادہ غنی بن جاؤ گے اور تیسری نصیحت جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی وَأَحْسِنْ إِلَى جَارِكَ تَكُنْ مُسْلِمًا اپنے پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک کرنے والے بن جاؤ تم کامل مسلمان ہو جاؤ گے اور چوتھی نصیحت جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی ہے احب للناس ما تحب لنفسك لوگوں کے لیے وہی کچھ پسند کرو جو تم اپنی ذات کے لیے پسند کرتے ہو یعنی پسندیدگی کا معیار دوہرا نہ ہو بلکہ ایک ہو اور پانچویں نصیحت ارشاد فرمائی ولا تكسر الضحك کثرت کے ساتھ مت ہنسو زیادہ ہنسنے والے مت بنو کیوں بہت زیادہ ہنسنا یہ انسان کے دل کے مردہ ہونے کا باعث بن جاتا ہے یہ پانچ نصیحتیں اس حدیث مبارکہ میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی ہیں اور ہر ایک آب ذر سے لکھنے کے قابل ہیں پہلی نصیحت جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمائی فرمایا کہ
اتقل محارم تکن اعبد الناس, محرمات سے بچنے والے بن جاؤ, یعنی جن چیزوں کو اللہ پاک نے حرام کیا ہے, جو چیزیں گناہ کی ہیں, ناجائز ہے, حرام ہے, ان سے اپنے آپ کو بچاؤ, سب سے بڑے عبادت گزار بن جاؤ گے, لوگوں میں سب سے بڑے عابد بن جاؤ گے. آج نوافل پڑھنے والے تو بہت ہیں ہم میں سے, نفلی عبادات, ذکر اذکار, نوافل, تہجد, اشراق, چاشت, توابین, یہ ہم پڑھ لیتے ہیں اللہ پاک کی توفیق سے, لیکن دوسری طرف گناہ بھی چلتے رہتے ہیں, جس کی وجہ سے جو عبادتیں ہم نے کی ہوتی ہیں ان کا نور زائل ہو جاتا ہے. اسی لیے علماء نے لکھا کہ ایک شخص وہ ہے کہ جو کثرت سے نفلی عبادات تو کرتا ہے لیکن دوسری طرف محرمات سے اجتناب نہیں کرتا, حرام چیزوں کا ارتکاب بھی کرتا ہے, گناہوں کا ارتکاب بھی کرتا ہے. دوسری طرف ایک ایسا شخص ہے جو نوافل کا اہتمام تو نہیں کرتا, فرائض اور واجبات کا اہتمام کرتا ہے, نوافل کا یا نفلی عبادات کا نہیں کرتا لیکن گناہوں سے بچتا ہے, تو یہ دوسرا شخص پہلے شخص سے بدرجہ بہتر ہے. کیونکہ یاد رکھے قیامت کے دن نفلی عبادات کا سوال نہیں ہوگا نوافل کا, کہ بھئی نفل کتنے پڑھے, نفلی عبادات کتنی کی, فرائض کا ہوگا, واجبات کا ہوگا, لیکن دوسری طرف اس چیز کا بھی ہوگا کہ بھئی گناہ کیوں کیے. تو ٹھیک ہے کوئی نفلی عبادات کی نفی مقصود نہیں ہے خدا نخواستہ, مقصد یہ ہے کہ انسان گناہوں سے بچنے کا بہت زیادہ اہتمام کر لے. اگر ایک طرف انسان نفلی عبادات تو بہت کر رہا ہے, ذکر اذکار تسبیحات بھی ہیں اور ہونی چاہیے, لیکن خدا نخواستہ اگر دوسری طرف محرمات سے اجتناب نہیں ہے, آمدنی میں حلال حرام کی تمیز نہیں ہے, تجارت میں, کام کاروبار میں ملاوٹ بھی چل رہی ہے, جھوٹ بھی چل رہا ہے, خیانت بھی چل رہی ہے, غلط بیانی بھی چل رہی ہے, اسی طریقے سے زبان کی حفاظت نہیں ہے, غیبت بھی ہو رہی ہے, آنکھ غلط دیکھ رہی ہے, کانوں سے ہم غلط سن رہے ہیں, زبان سے غلط بول رہے ہیں, گناہوں سے اجتناب نہیں ہے, تو اس کی وجہ سے وہ نفلی عبادات یا جو انسان عبادات کرتا ہے اس کا وہ نور سارا زائل ہو کے ختم ہو جاتا ہے. علماء نے اس کی مثال دی کہ انسان ایک کمرے میں ایئر کنڈیشن چلا لے اور چاہے کتنا ہی وہ طاقتور ہو لیکن دوسری طرف کھڑکیاں دروازے بند کرنے کا اہتمام نہ کرے, تو آپ بتائیں وہ کمرہ کبھی ٹھنڈا ہوگا؟ وہ نہیں ہو سکتا. آپ سارا دن رات وہ ایئر کنڈیشن چلا لیں, کتنا ہی طاقتور لگا لیں, لیکن دوسری طرف آپ نے کھڑکیاں دروازے ان چیزوں کے بند کرنے کا اہتمام نہیں کیا, تو جو ہوا آ رہی ہے وہ دوسرے راستوں سے واپس نکلے گی. یہی مثال اس شخص کی ہے کہ جو عبادات, نوافل کا, اعمال کا اہتمام تو کر رہا ہے لیکن دوسری طرف اس نے گناہوں کی کھڑکیاں کھلی رکھی ہے, تو جو عبادات کا, اعمال کا نور آ رہا ہے وہ دوسرے راستے سے نکل رہا ہے. اس کے برعکس اگر ایک کمرہ ہے کتنا ہی بڑا کیوں نہیں ہے اور ایک معمولی سا ایئر کنڈیشن انسان لگا لے لیکن دروازے کھڑکیاں بند کریں تو ایک وقت ایسا آئے گا کہ وہ کمرہ مکمل ٹھنڈا ہوگا. اسی طریقے سے جو انسان گناہوں سے بچنے کا اہتمام کر لیتا ہے, تقویٰ کا اہتمام کر لیتا ہے, چاہے اس کی زندگی میں نفلی عبادات زیادہ نہیں ہے, یہ شخص کامیاب ہو جائے گا. حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا گیا, اے اللہ کے رسول, دو عورتیں ہیں, ایک عورت وہ ہے جو بہت زیادہ کثرت سے عبادات کرتی ہے, نوافل, ذکر اذکار, تسبیحات, تہجد کا اہتمام بھی ہوتا ہے لیکن اس کی ایزا سے, شر سے لوگ محفوظ نہیں ہیں. دوسری وہ عورت ہے کہ جو نفلی عبادات کا زیادہ اہتمام نہیں کرتی لیکن وہ کسی کو اپنی ذات سے تکلیف نہیں پہنچاتی, کون سی عورت بہتر ہے؟ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جو دوسری عورت ہے, یعنی جو عبادات تو کم کر رہی ہے نفلی لیکن کسی کو اپنی ذات سے تکلیف نہیں پہنچا رہی, یہ اس پہلی عورت سے بدرجہ بہت زیادہ بہتر ہے. بلکہ بعض روایت میں تو یہ الفاظ ہے آپ علیہ السلام نے فرمایا, وہ پہلی عورت جہنم میں جائے گی اور دوسری عورت جنت میں جائے گی. تو آج صرف مسئلہ یہ ہے, عبادات کرنے والے تو بہت ہیں ہم میں, ہم عبادات کا اہتمام الحمدللہ کر لیتے ہیں, کرتے ہیں, لیکن دوسری طرف محرمات سے اجتناب کا اہتمام نہیں ہے. اور یہ بات یاد رکھیں کہ
दीन के जो पांच शोबे हैं, अकायद, इबादत, मामलात, मुआशरत, इखलाक। अकायद और इबादत का तो हम अहतमाम करते हैं, लेकिन मामलात, मुआशरत, इखलाक में हम कमज़ोर रहते हैं आज। इसको शायद हम दीन का शोबा ही नहीं समझते, हालांकि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हकीम उल उम्मत मुजद्दिद उल मिल्लत हज़रत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह, उनके यहाँ उसूल था, फरमाते हैं कि मेरे मुतअल्लिकीन में, मुरीदीन में अगर किसी से ज़िक्र अस्कार का नागा हो जाए, मामूलात का, तो मुझे दुख होता है, लेकिन वो काबिल कबूल होता है। लेकिन अगर मुझे अपने मुतअल्लिकीन में किसी के मुतअल्लिक ये मालूम हो जाए कि इसने अपनी ज़ात से किसी को तकलीफ़ पहुँचाई है, ऐसा शख्स मुझसे बर्दाश्त नहीं होता, फौरन खानकाह से निकाल देते थे। तो मुआशरत को आज ज़िंदा करने की ज़रूरत है। बहुत सारे गुनाह ऐसे हैं कि जिन्हें हम गुनाह ही नहीं समझते। एक तो ये है, अल्लाह पाक का फ़ज़ल है, बड़े बड़े गुनाहों से अल्लाह पाक ने हिफाजत की, कोई शराब नहीं पीते, जिना नहीं करते, बदकारी नहीं करते, इंजीर नहीं खा रहे। लेकिन दूसरी तरफ मैं ये देख लूँ कि मैं जो काम पर जा रहा हूँ, चीज़ बेच रहा हूँ, मुलाजिमत, काम, कारोबार, तजारत, कुछ भी है, क्या उसमें मैं झूठ नहीं बोल रहा? झूठ बोल कर चीज़ फरोख्त करना क्या ये जायज़ है? गलत बयानी करके फरोख्त करना क्या ये जायज़ होगा? मामलात में, लेन देन में मैं खयानत कर रहा हूँ, क्या मैं इसे बुरा समझ रहा हूँ? वादा खिलाफी का इर्तिकाब मैं दिन रात में कितनी मरतबा करता हूँ, क्या ये गुनाह नहीं है? झूठ मैं दिन में कितनी मरतबा बोलता हूँ, क्या मैं इसे बुरा समझता हूँ? ये चीज़ें भी दूसरी तरफ हैं। लोगों के हकूक़ मेरे ज़िम्मे हैं, मैं हक तलफिया कर रहा हूँ, क्या ये गलत बात नहीं है? आखिरत में इसकी पूछनी होगी। तो इसीलिए फरमाया इत्तकिल महारिमा, अल्फाज पर गौर कीजिए। ये नहीं फरमाया कि बहुत ज़्यादा नवाफिल पढ़ लो इबादत गुजार बन जाओगे, ये नहीं है ना कि बहुत ज़्यादा नवाफिल पढ़ने वाले बन जाओ इबादत गुजार कहलाओगे, कसरत के साथ जिक्र असकार करने वाले बन जाओ इबादत गुजार कहलाओगे, ये नहीं फरमाया हदीस में। क्या फरमाया? इत्तकिल महारिमत कुना बदन्नास। आज तो मैं नवाफिल ज़्यादा पढ़ लूँ, तस्बीह हाथ में, मैं अपने आप को बहुत बड़ा आबिद समझ रहा हूँ कि मैं बहुत बड़ा आबिद हूँ और हुलिया भी दीनी है, और होना चाहिए, अच्छी बात है, लेकिन ईमान मुकम्मल होना चाहिए कि दूसरी तरफ इंसान मुहर्रमात से भी बचे। सिर्फ याद रखे, नवाफिल से क़यामत के दिन इंसान की निजात नहीं हो सकती कि नफली इबादत ज़्यादा है, हर साल मैं उम्रे पर जा रहा हूँ, हर साल फ़र्ज़ हज किया है, नफली हज भी कर रहा हूँ, कसरत के साथ नवाफिल, ज़िक्र, अस्कार, तहज्जुद हो रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ मैं अपनी ज़ात से लोगों को तकलीफ़ भी पहुँचा रहा हूँ, दूसरी तरफ मार्केट में मेरे माली मामलात बिल्कुल ख़राब है, लेन देन के मामलात में मैं सिफर हूँ, कारोबार काम में मामले में मैं झूठ भी बोल रहा हूँ, खयानत भी कर रहा हूँ, दो नंबरी भी कर रहा हूँ, तो मैं गलत जा रहा हूँ, मैं गलत जा रहा हूँ। उस इबादत की वजह से मैं आबिद नहीं कहलाऊँगा। आबिद कौन है? इत्तकिल महारिमा। आबिद वो है जो मुत्तकी है, जो गुनाहों से अपने आप को बचाता है। दूसरी नसीहत हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाई, वर्ज़ बिमा कसम अल्लाह लक तकुन अग़नन्नास। अल्लाह पाक की तकसीम पर राज़ी रहने वाले बन जाओ, सबसे ज़्यादा गनी बन जाओगे, अल्लाह पाक मखलूक से मुस्तगनी कर देंगे। आज मुसीबत ये, हम में से हर एक परेशान है, हर एक को शिकवा शिकायतें हैं अपनी हालत की, जिससे पूछे भाई कैसे गुजर रही है तो शिकवे शिकायतें शुरू हो जाते हैं, परेशानी है, क्या बताएं। कितने अफराद आपको ऐसे मिलेंगे जो कहेंगे अल्लाह पाक का बहुत फ़जल है, अल्लाह पाक का बहुत फ़जल, मेहरबानी है मुझ पर कि आफ़ियत के साथ ज़िंदगी गुजर रही है। इसीलिए कुरान करीम में अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया, वक़लील मिन इबादी अश्शकूर, बहुत कम बंदे ऐसे हैं जो अल्लाह पाक के शुक्र गुज़ार होते हैं, हर एक नाशुकरा है। तो याद रखिए, ये कनाअत जो है ना, ये इत्मीनान का नुस्खा है, राहत का। जो चाहता है मैं दुनिया में राहत और इत्मीनान, सुकून वाली ज़िंदगी बसर करूँ, उसे चाहिए कि अल्लाह पाक की तकसीम पर राज़ी रहे। अगर माल मेरे पास कम है, आज गरीब है, उसको अपनी गुरबत की शिकायत है, बीमार है, उसको अपनी बीमारी की शिकायत है, मालदार है, उसको दूसरे मामलात की शिकायत है, तंदुरुस्त है, सेहत की नेमत दी है, वो किसी और मामले की शिकायत कर रहा है। हर इंसान आज शिकवे शिकायत में मुबतला है। लेकिन ये मैं नहीं देखता, अगर मेरे पास माल कम है लेकिन सेहत की नेमत तो है, सेहत अगर कम है तो अल्लाह पाक ने दूसरी नेमतों से नवाजा है,
कोई इंसान दुनिया में ऐसा नहीं है जिस पर अल्लाह पाक ने अपनी नेमतें नहीं की। बाकी अगर कोई ये चाहे कि इस दुनिया में मैं कामिल ज़िंदगी गुजारूँ, मुझे कोई परेशानी ना आए, ये हो नहीं सकता। माते ने दरी दुनिया कसे बेगम न बाशद, अगर बाशद बनी आदम न बाशद। इस दुनिया में कोई आपको बेगम नहीं मिलेगा कि कोई इंसान आपको ऐसा मिल जाए जो कहे कि ये दावा करे कि मैं परेशान नहीं हूँ या मुझे कभी परेशानी नहीं हुई ना होगी। और फरमाया अगर बाशद बनी आदम न बाशद, अगर ऐसा मिल जाए तो वो इंसान नहीं हो सकता, वो इंसान हो नहीं सकता। दुनिया में अल्लाह पाक ने ऐसी तरतीब ही ऐसी है कि इसमें खुशी भी आती है, गम भी आती है, राहत भी आती है, परेशानी भी आती है, मालदारी भी आती है, इफ़लास भी आता है। इंसान पर हर किस्म के हालात आते हैं, लेकिन कामयाब इंसान वो है जो हर हालत में अल्लाह पाक से राज़ी रहे, अल्लाह पाक की तकसीम पर राज़ी रहे। आज ये हसद का मरज़ हम में क्यों है? उलमा ने लिखा है कि हसद का मरज़ नाशुक्री की वजह से पैदा होता है कि मैं देख रहा हूँ दूसरों के माल को, मैं देख रहा हूँ दूसरों के असबाब को, मैं देख रहा हूँ दूसरों की चीज़ों को, तो दिल में हसद की कैफियत पैदा हो रही है। इसके पास माल ज़्यादा क्यों है, इसके पास असबाब ज़्यादा क्यों है, ये सुकून से क्यों है, ये खुशहाल ज़िंदगी क्यों बसर कर रहा है, इसके पास सेहत अच्छी है, भाई क्यों है, नहीं होना चाहिए। दिल में जो है हसद पैदा हो रहा है। लेकिन जो इंसान अल्लाह पाक की तकसीम पर राज़ी रहने वाला बन जाए, इसमें कभी हसद का मरज़ पैदा नहीं होगा। आज ये इस वजह से है मुसीबत कि अल्लाह पाक ने मुझे जो दिया है मैं उस पर राज़ी नहीं हूँ, मेरी नज़र अपने से ऊपर वाले लोगों पर है दुनिया के एतबार से। आज मुसीबत ये, दीन के एतबार से हम नीचे की तरफ देखते हैं, दुनिया के एतबार से हम ऊपर वालों की तरफ देखते हैं, होना इसके बरक्स चाहिए। इसकी वजह से हम बेसुकून रहते हैं कि भाई फ़लाँ देखें, फ़लाँ के पास इतना माल है, घर इतना बड़ा है, असबाब इतने ज़्यादा है, फिर दिल में कुड़ना है, जलन है, हसद है, कीना भी पैदा होता है। जहाँ दीन का मामला आता है, हम कह रहे भाई फ़लाँ भी तो नमाज़ नहीं पढ़ता, फ़लाँ भी तो ये इबादत नहीं कर रहा, फ़लाँ भी तो ऐसा कर रहा है, वहाँ हम फिर नीचे की तरफ आ जाते हैं। कामयाब होना चाहते हैं तो याद रखें दुनिया के मामले में अपने से नीचे की तरफ देखें कि भाई मुझे अल्लाह पाक ने ज़ाती घर दिया। कितने मेरे भाई ऐसे हैं जिनके पास अपना घर नहीं है, मुझे अल्लाह पाक ने सवारी दी। कितने भाई ऐसे हैं कि जिनके पास सवारी नहीं है, या अगर सवारी नहीं है तो ये दो पैर अल्लाह पाक ने सलामत दिए हैं। कितने दुनिया में साथी ऐसे हैं, मुसलमान भाई ऐसे हैं जो पैरों की नेमत से महरूम है, अस्पतालों का एक चक्कर तो लगा लें। नाशुक्री है, नाशुक्री है, और नाशुक्री वाले कलिमात हैं। हाथ पैर सलामत, आंखें सलामत, जिस्म सलामत, ये कोई कम नेमत है कि दिन रात हम नाशुक्री कर रहे हैं? तो अल्लाह पाक की तकसीम पर राज़ी रहने वाला ये इंसान हमेशा याद रखे खुश और मुतमईन ज़िंदगी बसर करता है। तो फरमाया वर्ज़ बिमा कसम अल्लाहु लका तकुन अग़ना अन्नास। कहते हैं ना दिल की गिना तवंगरी बदिल असनब माल, बुजुर्गी व अक़ल असनब साल, कि मालदारी का ताल्लुक दिल से है, माल से नहीं है। फरमाते मशहूर मकूला है फ़ारसी का, तवंगरी बदिल असनब माल, मालदारी का ताल्लुक ये दिल से है, माल से नहीं है। माल बहुत है लेकिन दिल अल्लाह पाक ने नहीं दिया तो ये इंसान बिल्कुल ख़ुद भी बदतरीन ज़िंदगी गुजारता है। और एक ऐसा है कि माल कम है लेकिन अल्लाह पाक ने दिल दिया है, ये इंसान ख़ुद भी राहत वाली, दूसरों के लिए भी राहत बनता है। तो हकीकत यही है कि इंसान आज अल्लाह पाक की तकसीम पर राज़ी नहीं है। हम हसद क्यों करते हैं, एतराज़ क्यों कर रहे हैं कि भाई तुम्हारे पास माल क्यों ज़्यादा है, फ़लाँ के पास क्यों ज़्यादा है, मेरे पास क्यों कम है? तो भाई माल देने वाली ज़ात अल्लाह पाक की है नहीं है, ये तो मैं अल्लाह पाक की तकसीम पर एतराज़ कर रहा हूँ। फ़लाँ की सेहत मुझसे अच्छी है, फ़लाँ की सूर ज़ाहिरी शक्ल सूरत मुझसे अच्छी है, मुझे तकलीफ़ हो रही है। भाई क्यों तकलीफ़ हो रही है? अगर उसे अल्लाह पाक ने सेहत की, खूबसूरती की नेमत दी, मुझे अल्लाह पाक ने इल्म की नेमत दी, उसे इल्म की नेमत दी, मुझे भी अल्लाह पाक ने फ़लाँ नेमत दी। हर इंसान को अल्लाह पाक ने नेमत दी है लेकिन वो अपनी नेमतों पर नज़र नहीं करता, दूसरों की चीज़ों असबाब पर नज़र रखता है। तीसरी नसीहत हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाई, व अहसिन इला जारी का तकुन मुस्लिमन, पड़ोसी के साथ हुस्न सलूक करने वाले बन जाओ, कामिल मुसलमान हो जाओगे। पड़ोस बहुत बड़ा हक है पड़ोस का, और पड़ोस की भी किस्में, वलजारी ज़िलक़ुरबा, वलजारी जुनूब, व साहिब बिल जम्ब, तीन किस्में उलमा ने पड़ोस की लिखी है फसरीन ने। एक जारी ज़िलक़ुरबा,
एक वो पड़ोसी है कि जो पड़ोसी भी है रिश्तेदार भी है, वलजार अलजुनुब, दूसरी किस्म वो है जो पड़ोसी तो है लेकिन अजनबी है, रिश्तेदार नहीं है। वसाहिब बिलजंब, तीसरा वो है पहलू का साथी। क्या मतलब? कुछ देर का पड़ोस, आप बस में सफ़र कर रहे हैं, बराबर सीट में जो बैठा है वो आपका पड़ोसी है कुछ देर के लिए। आप ट्रेन में सफ़र कर रहे हैं, हवाई जहाज़ में सफ़र कर रहे हैं, आप इस वक्त मस्जिद की सफ़ में बैठे हैं, साथ वाला आपका पड़ोसी है अभी एक घंटे के लिए, डेढ़ घंटे के लिए, इसका भी हक है पड़ोस का। तीन किस्म। और जारी ज़िल वलजारी ज़िल क़ुरबा का एक मतलब उलमा ने ये बयान किया, एक मतलब तो ये है कि पड़ोसी भी है रिश्तेदार भी, और जारी ज़िल जुनूब पड़ोसी है लेकिन अजनबी। दूसरा मतलब ये है जारी ज़िल क़ुरबा वो पड़ोसी जिसकी दीवार मिली हुई है, टच है बिल्कुल साथ में, ये जारी ज़िल क़ुरबा है, करीब वाला। और जारी ज़िल जुनूब वो है जो पड़ोसी तो है लेकिन एक घर छोड़ के सामने की तरफ, जिसकी दीवार मिली हुई नहीं है लेकिन वो भी पड़ोस है। आप जानते हैं ना कि पड़ोस तो क्या है कि सिर्फ ये नहीं है साथ वाला, इस तरफ वाला भी है, सामने वाला भी है, एक घर छोड़ के भी है, पूरा मोहल्ला ही एक पड़ोस होता है, पूरी बिल्डिंग एक पड़ोस होती है। तो बहरहाल हर पड़ोसी का हक है। और रिवायत में आता है आप अलैहिस्सलाम, सहाबा फरमाते हैं, हुज़ूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अल्लाह पाक ने पड़ोसियों के सिलसिले में इतनी ताकीद फरमाई, इतने हकूक़ बयान फरमाए कि मुझे ख्याल हुआ कि शायद मीरास में भी हिस्सेदार बनाने वाले हैं, इतना हक़ बयान किया। और आज हम क्या पड़ोस का ख्याल करते हैं? सबसे ज़्यादा आज मेरा इख्तलाफ, लड़ाई झगड़ा अपने पड़ोसी से, सबसे ज़्यादा दुश्मनी मुझे पड़ोस से है। आज हम पड़ोसी का ख्याल नहीं करते। बहैसियत मुसलमान हमारे लिए तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम की तालीमात है कि पड़ोस का ख्याल करना है। इंसान कुछ पका ले, रिवायतों से साबित है, शोरबा थोड़ा सा ज़्यादा कर लो और कुछ पड़ोस में भी भेज दो, वक्तन फ़वक्तन हदिया भेजो, खैर खैरियत पूछो। आज तो मुसीबत ये है कि जहाँ जैसे जैसे ज़िंदगी में जिद्दत आ रही है, सहूलियात आ रही है, तो हम हकूक़ भूलते जा रहे हैं। पहले आप देख ले, चंद साल पहले, 10-15-20 साल, पूरा मोहल्ला था लेकिन ऐसा होता था कि जैसे एक घराना एक आइला है, हर एक दूसरे के गमी में शरीक, खुशी में शरीक, दुख दर्द में शरीक, बल्कि जहाँ खुशी गमी होती थी हमारे बुज़ुर्ग साथी बैठे हैं तो उसमें पड़ोस वाले, मोहल्ले वाले रिश्तेदारों से ज़्यादा शिरकत करते थे। ऐसा होता था जैसे एक घर के अफराद हैं। अब तो पड़ोस में कुछ हो रहा है, मुझे उससे सरोकार नहीं है, भाई अपना दरवाज़ा बंद कर दो, मुझे इससे क्या करना है। और या फिर अगर एक तरफ पड़ोस वाला मालदार है, दूसरे तरफ गरीब है, तो उसको तो मैं पड़ोसी समझता ही नहीं हूँ, वो मेरे पड़ोसी होने का हकदार ही नहीं है। देखते हैं ऐसा है या नहीं है। आज बिल्कुल अजनबी, और ख़ास तौर पर ऐसे इलाके, अब भी बहरहाल ऐसे जो मुतवस्सित इलाके हैं या जो इलाके हैं कि जहाँ मालदार लोग कम हैं, वहाँ अब भी ये सिलसिला है आपस में ताल्लुक़ इत्तेफ़ाक़। लेकिन जहाँ एक हाई क्लास वाले हाई फाई लोग हैं, वहाँ पड़ोसी को पता नहीं है पड़ोस में क्या हो रहा है, किसी का इंतकाल हुआ है, किसी की खुशी है, किसी की गमी है, महीनों महीनों सालों तक पड़ोस से मुलाकात भी नहीं हो रही है। आज हम इस तरफ जा रहे हैं। फरमाया वाहसिन इला जारी का तकुन मुसलिमन, पड़ोसी के साथ हुस्न सलूक करो, तुम कामिल मुसलमान बन जाओगे। चौथी नसीहत फरमाई हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने, अहिब्ब लिन्नास मा तुहिब्बु लिनफ्सिका, लोगों के लिए वही कुछ पसंद करो जो तुम अपनी ज़ात के लिए पसंद करते हो। आप समझ गए इस बात का मतलब कि लोग दूसरों के लिए भी वही पसंद करो जो अपने लिए पसंद करते हो। भाई मैं अपने लिए पसंद करता हूँ ना कि मैं खुश रहूँ, मुझे किसी से कोई तकलीफ़ ना हो, मुझे कोई गलत बात ना करे, मुझे कोई नुकसान ना पहुँचाए, मेरे साथ कोई धोखा ना करे। लेकिन ये अमल मैं दूसरे के साथ कर रहा हूँ, मैं दूसरे को गाली दे रहा हूँ लेकिन मैं ये पसंद नहीं करता हूँ कोई मुझे गाली दे। दूसरे के साथ वादा खिलाफी कर रहा हूँ लेकिन मेरे साथ कोई करेगा मैं पसंद करूँगा। मैं सबकी गीबत दिन रात कर रहा हूँ लेकिन मेरी गीबत कोई करे पता चले तो मैं नाराज़ हो रहा हूँ। मैं खुद झूठ बोल रहा हूँ, मुझसे अगर कोई झूठ बोले तो मुझे गुस्सा आ रहा है। तो इसका मतलब ये है कि मेरे यहाँ पसंदीदगी का मेयार दोहरा है, मैंने तराजू अलग अलग रखे हुए हैं। अपने लिए मैं कुछ और पसंद कर रहा हूँ, मुसलमान भाई के लिए मैं कुछ और पसंद कर रहा हूँ, तो ऐसा काम नहीं चलेगा। अहिब्ब लिन्नास मा तुहिब्बु लिनफ्सिका, ईमान तो कामिल तब होगा ना कि जब पसंदीदगी का मेयार एक हो, मैं जो चीज़ अपने लिए पसंद करता हूँ मुसलमान भाई के लिए भी वही पसंद करूँ। मैं खुद चाहता हूँ कि मैं सुकून से रहूँ तो मैं खुद भी किसी के लिए बेसुकूनी का बाइस ना बनूँ। मैं चाहता हूँ कि कोई मुझसे लड़ाई झगड़ा ना करे, मुझे परेशान ना करे, मैं खुद से भी ये अमल ना करूँ।
मैं चाहता हूँ कि मुझसे कोई झूठ नहीं बोले तो मैं दूसरे से भी झूठ नहीं बोलूँ। अपने लिए मैं कुछ और पसंद कर रहा हूँ, दूसरे के साथ कुछ और मामला कर रहा हूँ, ऐसा है या नहीं है? आज दोहरा मेयार है या नहीं है? और इस पर अमल करना इतना आसान नहीं है। अहब लिन्नास मा तुहिब्बु लिनफ्सिक, अपने लिए तो हर इंसान आज अच्छा ही अच्छा चाहता है, लेकिन दूसरे के लिए इंसान आज बेपरवाह होता है या उसके साथ जो हो रहा है भाई होने दो। चाहे मेरा सगा भाई है, लेकिन मैं चाह रहा हूँ कि बस मैं ज़्यादा से ज़्यादा मेरे हालात अच्छे रहें, उसके साथ कुछ भी हो जाए। आज मैं ख्याल रखता हूँ भाई है, मेरा भतीजा है, भांजा है, रिश्तेदार है, दोस्त है, कोई भी मुसलमान है। आज अगर मैं मालिक हूँ, मैं चाहता हूँ कि मुलाजिम को नचोड़ लूँ, उससे ज़्यादा से ज़्यादा काम ले लूँ। लेकिन अगर मैं मुलाजिम था किसी ज़माने में, तो मैं चाहता था कि काम से जी चुरा लूँ, बस पैसे ज़्यादा मिल जाए। सास बहू का मामला है, जब तक सास है तो मामला अलग होता है, बहू रहती है मामला अलग है, जब खुद सास बन जाए फिर वही मामला है। आज ये हर घर की कहानी है या नहीं है? हर दुकान मार्केट का किस्सा है या नहीं है? कल को मैं मुलाजिम था, मेरी सोच कुछ और थी, अपने हकूक़ के लिए आवाज़ उठा रहा था, एहतजाज करता था, अल्लाह पाक ने नवाज़ दिया, मैं आज कुर्सी पर बैठ गया, मैनेजर बन गया, मालिक बन गया, अब जो है मेरी सोच बदल गई। ये सोच क्यों बदली है? हर इंसान दूसरे के हक़ की अदायगी की फ़िक्र करे, हर इंसान दूसरे के लिए भी वही पसंद करे जो अपने लिए पसंद करता है, ये कामिल मुसलमान बनेगा। लेकिन आज ये पैमाना, ये सोच, ये मेयार हमारे पास नहीं है मुकम्मल तौर पे। एक तराजू हमने नहीं रखा, हमारे तराजू ही अलग अलग है, हमारे मेयार ही अलग अलग है। मैं अपने लिए तो चाहता हूँ कि मुझे कोई टेंशन ना हो, मुझे कोई परेशानी ना हो, लेकिन दूसरों को टेंशन देने का बाइस बन रहा हूँ। मैं चाह रहा हूँ कि मैं सुकून के साथ रहूँ, अमन व अमान आफियत के साथ रहूँ, लेकिन मैं दूसरों की ज़िंदगी अजीरन बना रहा हूँ, ऐसा है या नहीं है? मैं दूसरे को वो नुकसान क्यों पहुँचा रहा हूँ जो नहीं चाहता हूँ कोई और मुझे पहुँचाए? मैं किसी के को गाली क्यों दे रहा हूँ जो चाहता हूँ मुझे कोई गाली न दे? आज ऐसा है या नहीं है? हर इंसान बस चाह रहा है कि मेरे साथ अच्छा हो, मैं चाहे किसी के साथ कुछ भी करूँ। हर जगह ये मामला चल रहा है आज। और अगर किसी से कोई मसलकी इख्तिलाफ़ हो गया, सियासी इख्तिलाफ़ हो गया, सोच और फ़िक्र का इख्तिलाफ़ हो गया, फिर मेरे लिए सात खून हलाल है। चाहे मुखालिफ पर मैं कीचड़ उछालूँ, किरदार कशी कर लूँ, याद रखे ये ईमानी ज़िंदगी नहीं है, ईमानी ज़िंदगी नहीं। और रिवायत में भी आता है ना कि भाई अपने माँ बाप को गाली मत दो। सहाबा ने पूछा अल्लाह के रसूल, अपने माँ बाप को कौन गाली देगा? आपने फरमाया दूसरों के माँ बाप को गाली मत दो। यानी दूसरों के माँ बाप को दोगे वो तुम्हारे माँ बाप को देगा, तो अपने माँ बाप को गालियाँ दिलवाने का बाइस मैं खुद बना। आज मैं गालियाँ दे रहा हूँ लेकिन उसने दे दी, तो बस फिर मुसीबत आ गई कि भाई तुमने क्यों दी? तो प्यार अलग है आज पसंदीदगी का। और पाँचवीं नसीहत आखिरी हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाई, वला तुकसिर ज़िहक फ़इन्न कसरत ज़िहक तुमीतुल क़ल्ब, बहुत ज़्यादा हंसने वाले न बनो, कसरत के साथ कहकहे लगाना, हंसना ये गफलत की अलामत है। और नुकसान क्या है? आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कसरत के साथ ज़िहक, हंसना, हंसी मजाक, ये इंसान के दिल को मुर्दा कर देता है, इंसान रूहानी तौर पर मुर्दा हो जाता है। इसीलिए हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुतालिक आता है ना, आपने कहकहा नहीं लगाया, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम तबस्सुम फरमाते थे, मुस्कुराते थे, कोई बात होती थी आप अलैहिस्सलाम मुस्कुराते थे, लेकिन कभी इस तरह आवाज़ से कहकहा लगाना आप अलैहिस्सलाम ने ऐसा अमल नहीं किया। ये सुन्नत के ख़िलाफ़ है और ये संजीदगी के वक़ार के भी ख़िलाफ़ है। आज हम देख लें हमारी क्या, जहाँ बैठ जाए, आप होटल में चले जाए, कहीं और चले जाए, तो करीब में बैठे हुए तो ऐसे कहकहे लग रहे हैं ज़ोर ज़ोर से, फिर तालियाँ पीटी जा रही है कि बाज़ मरतबा इंसान ख़ुद शर्म महसूस करता है भी मैं यहाँ से उठ जाऊँ। कितनी गफलत वाली ज़िंदगी है, कोई बात किसी ने की और फिर ज़ोर ज़ोर से हंसना। और हमारी हंसी किस बात पर होती है? लतीफ़े, झूठे लतीफ़े होते हैं, झूठी बातें होती है, किसी की गीबतें होती है, इन चीज़ों पर होता है। आज हमारे दिल इस वजह से मुर्दा बन चुके हैं, क्यों? हंसी ये गफलत की अलामत है। क़यामत को हम भूल चुके हैं, जहन्नम की होलनाकियों को हम भूल चुके हैं। सहाबा इकराम की ज़िंदगियों को आप पढ़ लें, सहाबा इकराम की कैफियत ऐसी होती थी जैसे एक गमजदा आदमी होता है, फ़िक्रमंद, फ़िक्रमंद आदमी जैसे हर वक्त फ़िक्र में होता है, सोच में होता है। सहाबा ऐसे रहते थे।
और हम तो जहाँ बैठ गए मस्जिद में बैठे हैं, अल्लाह का घर है, न उसके आदाब का ख्याल है, वहाँ हंसी मजाक चल रहा है। किसी की तदफीन में कब्रिस्तान चले गए, वहाँ हंसी मजाक चल रहा है। हस्पताल किसी की इयादत के लिए चले गए, वहाँ हंसी मजाक चल रहा है। दिल सख्त हो गया ना। जब ये दिल मुर्दा हो जाता है तो फिर इंसान उस जगह से भी इबरत नहीं पकड़ता। एक तो ठीक है इंसान घर में है या कहीं दोस्तों के माहौल में, वहाँ भी मुनासिब नहीं है, लेकिन अब मैं मस्जिद आ गया, यहाँ भी मेरी हंसी मजाक चल रही है, तो ये तो अल्लाह का घर है, मेरे दिल से इसका एहतराम भी निकल गया। मैं कब्रिस्तान गया हूँ किसी मैयत के साथ, वो इबरत की जगह है, वहाँ भी मेरा हंसी मजाक चल रहा है। मैं हस्पताल किसी मरीज़ की इयादत के लिए गया, कोई परेशान है, बीमार है, कोई दिल का मरीज़ है, किसी के साथ क्या मसला है, बजाय मैं हमदर्दी करूँ, अल्लाह पाक से दुआएँ मांगूँ, वहाँ भी हंसी मजाक चल रहा है। ये इस बात की अलामत है कि मेरा दिल सिल से भी ज़्यादा सख्त हो चुका है, पत्थर से भी ज़्यादा सख्त हो चुका है। तो ये पांच नसीहतें हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाई हैं, इस पर अमल करने वाले अगर हम बन जाए, दुनिया की ज़िंदगी भी बनेगी, आखिरत की ज़िंदगी भी बनेगी। अल्लाह पाक सही अमल की तौफीक नसीब फरमाए। आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वलआक़िबतु लिलमुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन व आलिही व असहाबिही अजमईन। ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اے اللہ ہمارے صغیرہ کبیرہ ظاہراً باطناً چھوٹے بڑے ہر طرح کے گناہوں کو معاف فرما دے۔ اے اللہ جتنی لغزشیں کوتاہیاں ہوئے گناہ کیے ہیں غفلت والی زندگی گزاری ہیں، اے اللہ توبہ تائب ہوتے ہیں توبہ کرتے ہیں، اللہ ہماری توبہ کو قبول فرما لے۔ اے اللہ جتنے پریشان حال ہے، جس قسم کی پریشانی میں مبتلا ہے، اے اللہ سب کی پریشانیوں کو ختم فرما دے۔ جانی پریشانی ہے، مالی پریشانی ہے، اسباب کی پریشانی ہے، اے اللہ سب کی پریشانیوں کو ختم فرما دے۔ جتنے پریشان حال ہیں سب کی پریشانیوں کو ختم فرما دے۔ جتنے بیمار ہیں گھروں میں اسپتالوں میں، جسمانی بیمار ہے، روحانی بیمار ہے، اے اللہ سب کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما دے۔ جتنے اموات المؤمنین دنیا سے جا چکے ہیں، خصوصاً ہمارے والدین، اساتذہ کرام، مشائخ، دوست، احباب، جن کے ہم پر حقوق اور احسانات ہیں، اے اللہ سب کی مغفرت فرما دے۔ ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے، فضل و رحمت سے اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرما دے۔ وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين۔